तिरुपति बालाजी के 6 रहस्य जिसे वैज्ञानिक भी नहीं समझ पाए। पहला, मूर्ति पर लगे बाल। कहा जाता है कि मंदिर में भगवान वेंकटेश्वर स्वामी की मूर्ति पर लगे बाल असली हैं। दूसरा, समुद्र की लहरों की ध्वनि। यहाँ जाने वाले बताते हैं कि भगवान वेंकटेश की मूर्ति पर कान लगाकर सुनने पर समुद्र की लहरों की ध्वनि सुनाई देती है। तीसरा, अद्भुत छड़ी। मंदिर के मुख्य द्वार पर दरवाजे के दाईं ओर एक छड़ी है। इस छड़ी के बारे में कहा जाता है कि बाल्यावस्था में इस छड़ी से ही भगवान बालाजी की पिटाई की गई थी। चौथा, रहस्यमयी ज्योत। भगवान बालाजी के मंदिर में एक दिया सदैव जलता रहता है। इस दिए में ना ही कभी तेल डाला जाता है और ना ही कभी घी। पांचवा, गुरुवार को लगाया जाता है चंदन का लेप। भगवान बालाजी को जब चंदन का लेप लगाया जाता है और उस लेप को जब हटाया जाता है तो हृदय पर लगे चंदन में देवी लक्ष्मी की छवि उभर आती है। छठा, मूर्ति को आता है पसीना भी। मंदिर के वातावरण को काफी ठंडा रखा जाता है। उसके बावजूद मान्यता है कि बालाजी को गर्मी लगती है। उनके शरीर पर पसीने की बूंदें देखी जाती है और उनकी पीठ